स्वागत है आप सभी का इसराफेल क्लासेस की अद्भुत दुनिया में। मैं आज आप सबके लिए इस नए चैनल के माध्यम से पहला ही क्लास लेकर के आया हूं इपिग्लोटिक्स। तो ये समझ में नहीं आ रहा होगा कि इपिग्लोटिक्स होता क्या है। तो इपिग्लोटिक्स मैं आप सभी को बताऊंगा कि इपिग्लोटिक्स होता क्या है। बस आप वीडियो के अंत तक बने रहिए। आज तक आपने सुना होगा कि हिचकी आती है और हिचकी में कितने लोग टपक जाते हैं ऊपर। कैसे टपक जाते हैं भाई, कारण क्या होता है, मैं आज आप सबको समझाऊंगा। हिचकी आने पे कैसे मतलब अंदर से ले लेके सब एकदम बाहर चला आता है। तो चलिए देखते हैं इपिग्लोटिक्स होता क्या है। देखिए यही होता है इपिग्लोटिक्स, ये वाला होता है इपिग्लोटिक्स। अब इपिग्लोटिक्स जो हमारे शरीर में होता है, जो हम देखिए सबसे पहले हम लोग के शरीर में बनाया गया है, एक होता है ग्रास नली और एक होता है श्वास नली। तो ग्रास नली का काम होता है भोजन को ले जाना और श्वास नली का काम होता है हवा को ले जाना। जो कि हम लोग क्या करते हैं, श्वास नली की जगह हवा लेते हैं और ग्रास नली की जगह भोजन लेते हैं। तो देखिए क्या होता है, सबसे पहले ये जो इपिग्लोटिक्स होता है इसका काम क्या होता है, ये रिमूवल होता है। ये इधर जाता है इधर जाता है। ये समझ लीजिए क्या है, ये समझ लीजिए क्या है कि ये समझ लीजिए एक नाला है। ये समझ लीजिए वो नाला है। अब नाला का काम क्या होता है, किसी पानी को ले जाना और लाना। तो अब देखिए पानी को ले जाना लाना, लेकिन इसमें क्या हो रहा है, पानी और खाना दोनों जा रहा है। लेकिन ये देखिए एयर के लिए है, ये वाटर के लिए है। तो एयर का काम क्या होता है और वाटर का काम क्या होता है। अब बताइए कि जब खाना जा रहा है तो एयर में जाएगा तो समस्या हो जाएगा और वाटर में जाएगा तब भी समस्या हो जाएगा। तो एयर को एयर में आना चाहिए और वाटर को वाटर में जाना चाहिए। वाटर वाला में खाना वाना सब जाएगा, लेकिन इसमें नहीं आ सकता। इसमें आएगा तो सिर्फ एयर ही आएगा और इसमें जाएगा तो क्या होगा, वाटर और खाना जा सकता है। लेकिन हमारा जो टॉपिक है वो है कि हिचकी क्यों आता है। तो देखिए मैं आज आप सबको बताता हूं कि हिचकी क्यों आता है। ये जो इपिग्लोटिक्स होता है, तो इपिग्लोटिक्स को कंट्रोल सबसे पहले कौन करता है, तो इपिग्लोटिक्स को कंट्रोल हमारा दिमाग करता है, ठीक ना। तो इपिग्लोटिक्स का कंट्रोल हमारा दिमाग करता है। तो देखिए हमारा दिमाग मैसेज भेजता है, ठीक ना। हमारा दिमाग देखिए, अगर हमारा ये हैंड से हमारा दिमाग क्या करेगा, मैसेज भेजेगा हमारे हैंड्स के पास, तब जाके हमारा हैंड से चलता है। पैर के पास मैसेज भेजेगा तो पैर के पास पैर हमारा चलता है। लेकिन ये वाला जो होता है इसको भी कौन कंट्रोल करता है, इसको भी हमारा दिमाग कंट्रोल करता है। अब बताइए कि जो यहाँ से खाना आ रहा है, तो खाना आएगा तो ये खाना वाला में जाएगा, कोई समस्या नहीं होगा। हमारा दिमाग मैसेज भेज देगा कि अरे इपिग्लोटिक्स सुनो, इपिग्लोटिक्स सुनो, तुम क्या करो कि खाना इधर जा रहा है, तुम इस दरवाजा को बंद कर दो। तो हई दरवाजा क्या हो जाएगा, बंद हो जाएगा और हई दरवाजा क्या हो जाएगा, खुल जाएगा। कोई समस्या नहीं होगा, खाना आराम से आएगा और कहां पे चल जाएगा, ये खाना वाला सिस्टम में चला जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब उसके बाद से क्या हुआ, और उसके बाद से मान लीजिए कि इसमें हवा आ रहा है, हवा आ रहा है, ठीक है। तो ये हवा लाने चला है, तो सबसे पहले क्या हुआ होगा, हमारा जो दिमाग है, दिमाग हमारा मैसेज भेजा होगा किसके पास, इस इपिग्लोटिक्स के पास। ओए सुन, हम क्या भेज रहे हैं, हम भेज रहे हैं हवा को। अब तुम क्या करोगे, जो खाना और वाटर वाला है उसको मुद दो, ऐसे ढक दो, क्या होगा, ये वाला इसमें नहीं जाएगा। आप बताइए कि आग और पानी का कबो दोस्ती हुआ है, नहीं हुआ है। जब भी आग लगता है तो पानी उसको बुझा देता है। अब इसमें देखिए एक बात बता रहे हैं, ये एयर वाला जगह है, तो ये बोलेगा कि तुम मेरे पास आओ, नहीं, ये बोलेगा यहाँ पे तुम्हारी कोई आवश्यकता नहीं है। एयर में भोजन की आवश्यकता नहीं है और भोजन में एयर की आवश्यकता नहीं है, दोनों एक दूसरे से कम नहीं है। ये जैसे एयर वाटर वाला है, एयर को नहीं आने देता, बड़ी दुश्मनी चलता है दोनों के बीच में। और वही दुश्मनी के चलते क्या होता है, हिचकी आता है। देखिए यहाँ पे क्या होता है कि कभी कभार ये भूल जाता है, ठीक है, ये भूल कैसे जाता है कि हमको खाना आ रहा है। अच्छा, इसको कैसे पता चलता है कि खाना आ रहा है, क्वेश्चन तो यहाँ पे हो सकता है ना, इसको कैसे पता चलता है कि खाना आ रहा है, कि हवा आ रहा है। तो हमारा दिमाग बताता है कि ए इपिग्लोटिक्स सुन, हम खाना भेज रहे हैं। तब खाना के क्या करेगा, हवा वाला को बंद कर देगा, फिर बोलेगा हम हवा को भेज रहे हैं, तो खाना वाला बंद कर देगा। तो उसमें होता क्या है कि इपिग्लोटिक्स को पता चल जाता है कि खाना आ रहा है या हवा आ रहा है। लेकिन कबो कबो क्या होता है, कबो कबो ऐसा होता है कि इससे पता ही नहीं चलता। पता कैसा नहीं चलता है,
अब बताइए, हम खा रहे हैं और सोच रहे हैं किसी और के बारे में। अब खा रहे हैं और सोच रहे हैं। एक बात बताइए, हमारा दिमाग कहीं और है तो मैसेज कौन भेजेगा इसके पास? इसके पास खाना खा रहे हैं और दिमाग मेरा सोच रहा है कहीं और ही सोच रहा है। एक बात बताइए, कहीं और सोचेगा मेरा दिमाग तो मैसेज तो नहीं भेज पाएगा, उसको नहीं भेजेगा। तो उसी समय क्या होता है कि मान लीजिए क्या है, खाना है और इसमें घुस रहा है। अरे हाई वाला तो चिल्ला रहा है, इपिग्लोटिक्स चिल्ला रहा है कि अरे ब्रेन को बोल रहे, अरे ए ब्रेन बताओ हम इसको किधर भेजें, हम इसको ईयर वाला में भेजे या वाटर वाला में भेजे। अब उसको पता नहीं चलता है, जब हमें पढ़ले क्या करता है, तलह नहीं चलाता है। जो ये खाना वाला है इधर आएगा, हम बताए थे कि इसको तो खाने से बड़ी दुश्मनी है। अब जब इसमें आता है, इसको ये ऑब्जर्व नहीं कर पाता है, मारता है ढाई से केवल ऊपर। अब क्या होगा, अब वही ईयर बना करके बाहर जब निकलता है तो करते ऐसे हिचकी आता है हम लोग को, ठीक ना। तो वही कंडीशन होता है कि देखिए कभी कभी हल्का फुल्का हिचकी आता है और काम खत्म हो जाता है। अब इसमें बोलते हैं कि हमको फलाना कोई याद कर रहा है। अरे गधा, फलाना याद कर रहा है कि तुम किसी को याद कर रहे हो? फलाना थोड़ी ना याद कर रहा है, तुम किसी को याद कर रहे हो। तो तुमको क्या कर रहा है, तुम्हारा दिमाग वहां पे चला जा रहा है और इपिग्लोटिक्स जो है उसको मैसेज नहीं भेज पा रहा है। इसी के चलते समस्या हो जाता है। लेकिन कबो कबो देखिएगा क्या होता है कि हिचकी के चलते इंसान की मृत्यु हो जाती है, वो मर जाता है। कैसे मर जाता है? और एक बात बताइए, ये खाना है, यहां तक आ गया, ईयर देख रहा है तो इधर तो ये आ रहा है, हटाओ इसको जल्दी से। यहां तक आया रहेगा तो ठीक है, लेकिन कबो कबो क्या होता है कि एकदम दंदनाइले अंदर घुस जाता है। तो दंदनाइले जब अंदर यहां तक चला जाता है, ये लोग क्या करते हैं, पूरा फोर्स लगाते हैं सब लोग मिल करके, इसमें जितना भी मारेगा ढाई करते करते बाहर निकाल देगा, ठीक ना। तो जब बाहर निकाल देता है तो वही कबो कबो लार पोट एकदम सब कुछ बाहर निकल जाता है। तो वही समस्या होता है, जिसके चलते क्या होता है, हिचकी आती है। तो इसमें सबसे जो मुख्य भूमिका है तो इपिग्लोटिक्स का है। और इपिग्लोटिक्स तभी काम करता है जब हमारा दिमाग क्या करता है, मैसेज उसके पास भेजता है कि इपिग्लोटिक्स सुनो, इसको ईयर वाला में भेजो और इसको वाटर वाला में भेजो, ठीक ना। तो आज का मेरा ये छोटा सा वीडियो है, लेकिन बड़ी ही जानकारी भरा हुआ इसमें कि हिचकी क्यों आती है। अगर इस वीडियो को आपने लाइक किया हुआ है, पसंद किया, अगर आपको अच्छा लगा है तो इस चैनल को, ये मेरा नया चैनल है, इस चैनल को क्या कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए और साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूले। बेल आइकन दबाने से क्या होता है कि मेरा जो भी वीडियो नया जाएगा उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले क्या करेगा, आपके पास जाएगा। और इसके साथ ही मैं आज आप सबसे विदा लेता हूं। धन्यवाद और इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। थैंक यू।